हाय, आई एम किशन कुमार पंडा। अब हम जहाँ पर है ये मांकड़िया वाटरफॉल है। हाँ, ये देख रहे हैं कि मांकड़िया वाटरफॉल है। ये आपको दिख रही है, ये बहुत खतरनाक है उड़ीसा का। ये उड़ीसागढ़ गजपति जिला का ही है। महेंद्रगढ़ से 20 किलोमीटर डिस्टेंस में है। कभी आना तो घूम कर जाना। यहाँ बहुत इंटरेस्टिंग जगह है। हम है, उसके साथ मेरे दोस्त शंकर है और अजय है और तीसरा दोस्त मेरा क्या नाम है, रुद्र प्रसाद है। ओके, तो आप देख रहे हैं कि कितना नज़ारा अच्छा है। पवन भी ताजी पवन बहती है यहाँ पे। यहाँ पे ऑक्सीजन की डिमांड बहुत है। आप चाहे जितने भी मरीज को लाओ, यहाँ पे जितनी ऑक्सीजन है, काफी करोड़ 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 आदमी बच सकते हैं इस ऑक्सीजन से। तो फिर मिलेंगे। छोटा सा देख लीजिए आपने नज़ारा, कहाँ से ये पानी आ रहा है। बहुत ऊंचाई से पानी आ रहा है। काफी ये 500 मीटर ऊंचाई होगा। बहुत ऊंचाई है। यहाँ से करीब एक लड़के नीचे गिरकर मर गए थे, जो पुलिस के किए। और हमने तो घूम कर आए हैं। थोड़ी सी बारिश हो रही है यहाँ पे, बारिश तो नहीं। और कुछ देर बाद अगर रात हो जाएगा तो संध्या टाइम पे यहाँ पे इंद्रधनु आप देख सकते हैं। तो वहाँ तक तो हम वेट नहीं कर सकते, बाद में देखेंगे। फिर मिलेंगे। तब तक के लिए लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए।